डॉक्टर साहब इनका खांसी तो पता नहीं। अरे वहाँ कहाँ चले गए भाई? नीचे उतरो, नीचे उतरो। यार पप्पा तू का गलत हो, कम से कम दवाइयाँ तो सही से करावे दियो। आगे पप्पा। अरे वहाँ कहाँ? अरे यार मेरे भी कहाँ से आए? अरे तुम यहाँ आओ, यहाँ आओ। तो यहाँ नहीं से कोई पाई का अरे तो कम से कम है तो शांत रहा करो। आया है यार यार। अरे अंदर आओ सर। कौन सा खांसी है भाई? इनका खुद नहीं खांसी है। इधर आओ, इधर आओ, बाहर उधर से निकलो। निकलो, उधर से निकलो। अरे का बताई बप्पा तू यार। आओ आओ आओ। क्या बताई यार ये तबाह कर देते हैं यार। बैठो बैठो, खांसी हो ना एकदम से चुपान रहा। अरे यार इनका खांसी देख के लग रहा है, ऐसा लग रहा है मुंह से फेफड़ा बाहर आ जाएगा। एक काम करो, इनको प्राइवेट वार्ड में लेके चलो, वहाँ पूरा चेकअप करेंगे। ठीक है डॉक्टर साहब। अरे पापा उतरो यार। ओहो, अरे ऊपर आ, कहाँ चले गए हो यार? मुझे बहुरान हो तू। खसिया हुए रे। खसिया नहीं, चलो ऊपर, चलो ऊपर, चलो चलो ऊपर। चलो पापा चलो। यहाँ लेटाओ, यहाँ। अंदर घुसरो। हाँ लेट जाओ, लेट जाओ, लेट जाओ बड़ी। हाँ हाँ पकड़े। अरे यार तुम इधर आओ। अरे यार, अरे मेरा मरीज है भाई, तुम क्या कर रहे हो यार? उनका पीछे का पड़ा हो। अरे यार ये कहाँ से आई गई खसिया यार? हमरे आवत है। अरे भाई मेरी पेशेंट है भाई, क्यों नहीं समझ रहे हैं यार? माफ कर दी। बैठो बैठो तो बताइए। आपको बैठो, आपको बैठो। एकदम से यार का भगवान में कैसे ये आफत है पूरा यार, ये पूरा आफत का पुड़िया है। माफ कर दे बहनी। लेटो लेटो। लेटो यार तुम यार। ये यार, अरे हम डॉक्टर हैं भाई, हम डॉक्टर हैं, मत परेशान करो। खसिया परेशान की है। अरे तो तुम डॉक्टर बन जाओ। छोड़ो छोड़ो छोड़ो। कहाँ गए बप्पा? अरे यार उसको भी लेके गायब हो गया भाई, मेरी मरीज है यार। नीचे चलो डॉक्टर। कहाँ है? अरे वो कार पे है यार। अरे पप्पा तू का बहुरान है यार, ले ले भाग भाग उड़ा था। तुम तो मेरा हॉस्पिटल बर्बाद। अरे यार कहाँ से पप्पा? अरे यार वहाँ है, कहाँ कहाँ? अरे यार पप्पा उतारो यार, तू इन्हें लेके कहाँ कहाँ भाग जा? कहाँ लेके